हेलो दोस्तों, हम यहाँ पे ग्री की एसी इंस्टॉलेशन करने आए थे। साथ में हम ये किसी अनबॉक्सिंग करेंगे एसी की। और आप देख सकते हो हमने इंडोर की पैकिंग खोल रहे हैं और आपको दिखा रहे हैं ग्री के एसी की अनबॉक्सिंग। साथ में इंडोर वगैरह, इंडोर और आउटर की लुक और डिजाइनिंग कैसी है आपको दिखाते हैं। और ये हमने पैकिंग खोल रही है और अभी आपको दिखाते हैं इंडोर। ये इसकी वायर निकल गई है और रिमोट साथ में ही आता है और इसके साथ में एक ड्रेन पाइप भी आती है जो कि अंदर से निकलेगी अभी। और बहुत बढ़िया कंपनी है दोस्तों। हमने कई एसी लगा दिए ग्री के और बहुत बढ़िया रिजल्ट है, कोई कंप्लेंट नहीं है। और आप देख सकते हो हमने इंडोर निकाल लिया है बाहर। और साथ में बहुत बढ़िया क्वालिटी है ग्री की। और हम देख रहे हैं, हम यहाँ पे इंस्टॉलेशन करने आए थे गुरुद्वारा साहिब में और उस वहाँ से वीडियो बना रहे हैं इसकी। और ये आप लोग देख ही सकते हो इंडोर की। और आउटर को मैं अनबॉक्स कर रहा हूँ, उसकी तीनों स्टेप काट के दिखाता हूँ आपको कैसा है इंडोर और आउटर। ये मैंने हटा दिया है। साथ में इसके 10 फीट पाइप आती है जो कि कॉपर की होती है और बढ़िया क्वालिटी की होती है। और आप ये देख सकते हो ग्री की लुक भी बढ़िया है और शानदार प्रोडक्ट है। और कोई इसमें कूलिंग की प्रॉब्लम नहीं है। और इंडोर की लुक देख सकते हो आप, बहुत ही सिमिलर लुक है। और आउटर की लुक भी देख सकते हो कि बहुत बढ़िया इन्वर्टर एसी है ये। और इसकी ब्लू फिन्स में इंडोर आता है। और यहाँ पे हमने एसी लगाने के लिए आए थे और आप देख सकते हो यहाँ पे हमने इंडोर लगाना है। और मैंने इसकी प्लेट लगा रहा हूँ जो कि इंडोर लगाना है हमने। और इसकी प्लेट लगाने के बाद हम इसका आउटर लगा देंगे जो कि आपको आगे वीडियो में दिखेगा। हम पहले इधर पेच वगैरह लगा लें बढ़िया तरीके से और उसके बाद इसमें सुराख करेंगे। सुराख करने के बाद हम इसको इंस्टॉलेशन करेंगे इंडोर की। इंस्टॉलेशन इंडोर की तो हो चुकी है। आगे आप देख सकते हो हमने ये आउटर भी लगा दिया है। और इसकी लुक देखो कितनी बढ़िया और कैसा लगा है। और ये हमने पाइपिंग की है, पाइपिंग आपको कैसी लगी बेहद तो ज़रूर बताना। और साथ में हमने ड्रेन पाइप भी लगा दी है। और हमने अभी ये इंडोर भी दिखाते हैं आपको लगाया है जो कि आप इस देख सकते हो ऐसी फिटिंग बनी है। और